सभी क्षेत्र वासियों से निवेदन है, डीजे विश्वनाथ RDX बेस किंग मैस्टनवा बाजार से सुनो। सुनो बाल से दुनिया वालों, बुरी नजर ना हम पे डालो, चाहे जितना जोर लगा लो, सबसे आगे होंगे हिंदुस्तानी। हमारा हिंदुस्तान जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा। डीजे विश्वनाथ मैस्टनवा डीजे विश्वनाथ मैस्टनवा वो बच्चा जाके स्कूल में नाम लिखा ले और पहले बाप का नाम याद कर लिया, डीजे विश्वनाथ मैस्टनवा बाजार। बाप से कंपटीशन नहीं करने को जाओ, जाओ बेटे जाओ, बाय बाय।